भगवान से लिया है। वो रोज अपने भक्त से मिलते हैं, चाहे थोड़ा ही भजन करने वाला हो, पर वो ऐसे रूप से मिलते हैं हम पहचान नहीं पाते। इसीलिए संतों ने कहा है कि सबसे बहुत होश में मिलो, ना जाने किस रूप में नारायण आ गए हो। पहले भगवान किस रूप में आप गए तो हम भगवान बता थोड़ी आएंगे मैं इस रूप में आ रहा हूँ, हमको अपने भगवान का अपमान कर दे। इसलिए हमें सबसे सम्मान और प्यार भरा व्यवहार करना है और सब में झांक के देखना है क्या इसमें भी भगवान है, इसमें भी भगवान, पता नहीं किस रूप में भगवान हो।